अब ये रोज़े का मतलब जो है ये है रुक जाना ठहर जाना अपने आप को रोके रखना रोज़े का मतलब ये होता है अब हमारा जो रोज़ा है भूख बर्दाश्त करना प्यास बर्दाश्त करना सारा दिन अपने आप को खाने पीने वाली चीज़ों से अपनी बीवी से रोके रखना ये रोज़ा है और सिर्फ यहाँ तक नहीं आगे अल्लाह ने रिशा फरमाया ना कि ला अल्ला ताकि तुम परहेजगार हो जाओ अब जब हम सुबह रोज़ा रखते हैं उसके बाद हमें कोई देख रहा है या नहीं देख रहा हम जहां मर्जी बैठे हुए हैं अगर हम पानी पीने लगते हैं तो हम ये कहते हैं नहीं भाई मेरा रोज़ा है अल्लाह देख रहा है तो हम पानी नहीं पीते हम खाना नहीं खाते क्या हमने रोज़ा रखा हुआ है अल्लाह देख रहा है तो सिर्फ रोज़े का मतलब ये नहीं है कि आपने अपने आप को सिर्फ और सिर्फ खाने पीने वाली चीज़ों से रोक के रखना है बल्कि रोज़े का मतलब ये है कि आपने रोज़े की हालत में और इसके अलावा भी रोज़े की हालत में भी आपने अपने आप को चुगली गिबत और अपनी आँखों के गुनाहों से हर किस्म के गुनाह से अपने आप को रोके रखना है और किस लिए कि अल्लाह देख रहा है अगर हम रमज़ान में रोज़ा रख के बाहर निकलते हैं, तो अगर हमारी नज़र किसी गैर महरम पर पड़ जाती है तो हम क्या कहते हैं भाई अल्लाह देख रहा है अगर हम झूठ बोलने लगते हैं रोज़े की हालत में तो हम दिल में क्या ख्याल करते हैं कि अल्लाह देख रहा है अगर हम नाप तोल में कमी करने लगते हैं तो फिर हमारे जहन में ये ख्याल आता है कि अल्लाह देख रहा है तो जो अल्लाह हमें रमज़ान शरीफ में देख रहा है वही अल्लाह हमें ग़ैर रमजान में भी देखता है जो अल्लाह मुबारक में हमें देखता है वो गैर रमज़ान में भी हमें देख रहा होता है तो एक दानश्वर ने बड़ी ख़ूबसूरत बात लिखी थी उसने लिखा कि अपनी ज़िंदगी को रमज़ान मुबारक की तरह गुजारो अपनी ज़िंदगी मुबारक की तरह गुजारो ताकि तुम्हारी मौत जो है वो ईद की तरह है ज़िंदगी रमज़ान की तरह गुजारो हर काम में अल्लाह से डरते रहो और ये खाली रोज़ा नहीं है कि आपने सुबह से लेकर शाम तक अपने आप को खाने पीने वाली चीज़ों से रोके रखा और बाकी आपने सारे काम वैसे के वैसे किए जो आप पहले करते थे तो ये रोज़ा नहीं ऐसे रोज़े की अल्लाह रब्ज़त को कथन ज़रूरत नहीं है यह हदीस मुबारक में आता है जिसका मफहूम है कि हजूर पाक रही सलाम की बारगाह में दो औरतें आईं मसला पूछने के लिए रमज़ान मुबारक का दिन था उन्होंने मसला पूछा तो हजूर पागल सलातम ने आगे से उनसे दरियाफ्त किया कि तुम लोगों को रोज़ा है तो, तो वो कहने लगे कि हाँ हमें रोज़ा है तो हजूर पागले सलातलम ने इर्शाद फरमाया तुम्हें रोज़ा तो नहीं है वो कहने लगे कि नहीं यार रसोल्ला हमने रोज़ा रखा है हमारा रोज़ा है हजूर पागले सलातम ने इर्शाद फरमाया जरा यहाँ पर कह कर दिखाओ उल्टी करके दिखाओ तो उन्होंने उल्टी की ये हदीस के अल्फाज हैं कि उनके मुंह से खून भी निकला और गोश्त के लोथड़े भी निकले तो औरतें बड़ी परेशान हुई तो हुजूर पाक ने पाकली सलात वसलाम ने इरशाद फरमाया कि तुम्हारा रोज़ा तो तब ही टूट गया था जब तुमने अपने भाई की या अपनी बहन की गिबत की थी कुरान मजीद में है ना कि अगर तुम अपने सगे बहन भाइयों की या किसी भी मुसलमान भाई की या बहन की हिबत करते हो या चुगली करते हो तो गोया तुमने उसका गोश्त खाया है तो ये रोज़े का मतलब सिर्फ़ ये नहीं है कि आपने अपने लोटों को खुश्क रखना है अपने पेट को भूख भूख के साथ रखना है वह ये रोज़े का मकसद नहीं है रोज़े का मकसद ये है कि अपने आप को हर चीज़ से रोके रखना है ये हजूर पाकर सलाम ने अपशात फरमाया कि ऐसे रोज़े की अल्लाह रबुज़त को बिल्कुल ज़रूरत नहीं है जिसमें सिर्फ भूख हो जिसमें सिर्फ़ प्यास हो और कोई चीज़ ना हो बल्कि हमारा तो काम ये बनता है के मुबारक में हम हर चीज़ तर्क करके खालिसतन अल्लाह के रजा के लिए हर वक़्त सरबसजूद होते रहे